गाइज़ मैं जो है आपको इस प्रोजेक्ट को चेक कराने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ गाइज़, मेरे पास जो है एक्सटर्नल फ़ोन एक नहीं है जिससे मैं जो है आपको ये दिखा सकूँ कि ये जो माइक है इसका वो प्रॉपरली काम कर रहा है। गाइज़ ये क्या काम करता है ये प्रोजेक्ट, अगर आप इसके पास कोई साउंड या फिर आप अपने मोबाइल को साउंड प्ले करके उसमें अगर आप इसको साथ में लगाते हैं तो गाइज़ इसमें जो LEDs हैं वो साउंड की तरह ही ब्लिंक करेगी, जिससे ये जो प्रोजेक्ट है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। पर मेरे पास यहाँ पे एक्सटर्नल नहीं है तो मैं जो आपको ऐसे ही बजा के दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसने जो है पूरा का पूरा यहाँ पे प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो गाइज़ इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक